अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब दोस्तों। मौसम के हालात आप देखें, मौसम के हालात आपने देखे हैं तो दोस्तों आज सर्दी बहुत ज़्यादा है। मैंने सोचा क्यों ना आप सबको अपने बर्ड्स के लिए सॉफ्ट बनाने लगा, तो आप सबको भी साथ वीडियो शेयर की जाए बनाने की। ये मेरे यूट्यूब चैनल की फ़र्स्ट वीडियो है, तो आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो आज आपको दिखाते हैं एग फूड बनाना। तो एग फूड के लिए जो जो चीज़ें हमें चाहिए होंगी, ठीक है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये दोस्तों एक एग है और एक पापा, ठीक है। तो इसको हम मैश करेंगे। तो यार ये एक एग और एक ब्रेड है, साथ में थोड़ा सा नमक और ये कुछ चीज़ें चाहिए मैश करने के लिए। तो मैं अंडा छीलता हूँ, छील कर आपको फिर दिखाता हूँ दोस्तों, ठीक है। दोस्तों ये अंडा मैंने छील चुका हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा रहता है। असल में एक हाथ में कैमरा पकड़ा हुआ है तो एक हाथ में, इसलिए ये छिलके हमने ज़ाया नहीं करने, ठीक है। तो इसकी मदद से हम अंडे को मैश करते हैं। असल बंदा कोई और नहीं, तो अकेला हूँ मैं, मैश करके फिर आपको मिलता हूँ, ठीक है। इस तरीके से हमने इसको मैश करना है, मैश करके फिर मैं आपको मिलता हूँ। ये दोस्तों मैश हो चुका है। अभी हमने एक सपा लेना है, ठीक है। इसको ऐसे हाथ की मदद से बिल्कुल मैश कर देना है, ठीक है। ये देखें, बिल्कुल अच्छी तरीके से मैश कर ये, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये जो छिलके हैं, ये छिलके इनको भी हमने लेना है, ये ऐसे करके इसके अंदर इसको भी ऐड कर देना, ठीक है। तो ये मैश करने के बाद यहाँ से नमक लेना है हमने। दोस्तों ये नमक है इतना सा, सिर्फ ये हमने इस पर नमक थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देना, ठीक है। ये बस इतना नमक इसके लिए बहुत है दोस्तों, ठीक है। वाइट नमक आम नमक है। अब इसके बाद इसको अच्छी तरीके से हमने मैश करना है आपस में, ताकि मिक्स हो जाए। मैं मिक्स करके दोस्तों फिर आपको मिलता हूँ, बर्ड्स को डाल कर दिखाता हूँ, ठीक है। दोस्तों ये हमारा सॉफ्ट फूड बनकर तैयार हो गया है, एग फूड, ठीक है। तो ये मैं आपको अपने कॉलोनी में डाल के दिखाता हूँ। माशाल्लाह मेरे पास तकरीबन तीन एक पेड़ बजरी के हैं, एक कॉकटेल का पेड़ है और 3 ही पेड़ तकरीबन फिंच के हैं, और मतलब जावा फिंच के। तो ये मैं आपको दिखाता हूँ डालकर, ठीक है। तो दोस्तों हम अपनी कॉलोनी के अंदर, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा, आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ से ये सॉफ्ट फूड वाला बर्तन उठाएंगे, ठीक है। यहाँ से ये देखें, एक पैर के हिसाब से इसमें लेना है सिर्फ, ये एक और ये 2, ये 3, बस दोस्तों ये मेरे सब बर्ड्स के लिए इनफ है। आप देख सकते हैं कॉकटेल, जावा, बजीस, ठीक है, सब के सब यहाँ पर हैं। ये देखें दोस्तों, तो इन सब को ये सॉफ्ट फूड डालते हैं। अभी आपको ये खा कर दिखाऊंगा। ये देखें, ये भी सब के सब मेरे बर्ड्स आएंगे, इनको बड़े शौक से खाएंगे। ये मेरे पास नीचे एक पिजन्स का और एक जावा का पेड़ नीचे है, और कुछ मेरे पास असील मुर्गियां हैं, तो कुछ उनको भी डाल देंगे, सबको ये पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो सर्दियों के मौसम में ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों ये देखें, जावा, हमारी एक जावा आ चुकी है, खाना स्टार्ट कर दिया है। अब इसको देख माशाल्लाह और भी आ जाएंगे। ये देखें कितने शौक़ से खाती हैं सॉफ्ट फूड, एग फूड, सॉरी। ये देखें माशाल्लाह दूसरी भी आ गई है। तो अभी ये सारे ऐसा आना स्टार्ट कर देंगे, सारे कॉकटेल्स भी, मेरे बजीज वगैरह, तो यानी सब ने खाना स्टार्ट कर देना है माशाल्लाह, ठीक है। तो आप भी अपने बर्ड्स को डाला करें दोस्तों सर्दियों के अंदर, जैसे कि इतनी धूप वगैरह नहीं निकल रही है, अब सारी सर्दियाँ वगैरह हैं, तो ला के डाल दिया करें इनको एग फूड वगैरह डेली बेस पे। कभी पालक हो गया और मेथी वगैरह, ये चीज़ें आप डाल दिया करें। तो दोस्तों आपको नीचे भी चल के दिखाता हूँ, बाकी की वीडियो उनको भी डालता हूँ, नीचे वाले बर्ड्स को, ठीक है। जावा को नीचे एक पेड़ जावा है और बजीस का, और एक पेड़ मेरे पास कबूतरों का पड़ा हुआ है, पिजन्स का।
तो उनको भी डाल के आपको दिखाता हूँ। माशाल्लाह उनके बेबी वगैरह निकले हुए हैं, उनके एग हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से आपकी ब्रीडिंग में भी बहुत इजाफा होगा और आपके बर्ड्स सर्दी से महफूज रहेंगे। हफ्ते में 1-2 दफ़ा आप एग फूड डालें, ठीक है। एक शेड्यूल बना लें, एक दिन एग फूड डाल दिया, दूसरे दिन इनको सब्ज़ी में कुछ डाल दी, ग्रीन सब्ज़ी, ग्रीन फूड हो गया, ठीक है। जैसे कि बैंगन हो गया, पालक हो गया, मेथी हो गई, गंदम वगैरह उबाल के दे दें एक दिन सारा कुछ मिक्स करके दे दें इनको। तो ये माशाल्लाह अच्छी ग्रोथ करेंगे और आपके पास अच्छा रिज़ल्ट आएगा इनका। दोस्तों ये पिजन्स को दे देते हैं 100 फूड, ठीक है, एग फूड। ये दोस्तों इधर आ गया 100 फूड। दोस्तों ये सब बर्ड्स को मैंने 100 फुट रख दिया। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आज की। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटे के बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो फ्यूचर में आपको नोटिफिकेशन जरिए मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।